एक जंगल में एक शेर था जो सभी जानवरों पर अन्याय करता था और रोज किसी न किसी जानवर को अपने पास बुलाकर उसे अपना शिकार बना लेता था। एक दिन सारे जानवर इकट्ठे हुए और एक योजना बनाने लगे। अगले दिन खरगोश की बारी थी शेर के पास जाने की। खरगोश ने सभी जानवरों से कहा कि कल शेर का आखिरी दिन होगा। अगले दिन जब खरगोश शेर के पास पहुंचा तो शेर गुस्से में आ गया और चिल्लाने लगा कि वह इतनी देर से क्यों आया। खरगोश ने जवाब दिया कि वह समय पर आ रहा था, लेकिन रास्ते में उसे एक और शेर मिला जो कह रहा था कि अब पूरे जंगल का असली राजा वही है। यह सुनकर शेर को बहुत गुस्सा आया और उसने खरगोश से कहा कि वह उसे उस शेर के पास ले चले। खरगोश उसे पानी के कुएं के पास ले गया जहां शेर को अपनी परछाई पानी में दिखाई दी। शेर ने सोचा कि यही दूसरा शेर है और गुस्से में आकर उसने कुएं में छलांग लगा दी। इस तरह वह डूब कर मर गया और सारे जानवर उसकी दहशत से बच गए। सभी जानवर खरगोश की चतुराई से बहुत खुश हुए और उसकी बुद्धिमानी की खूब तारीफ की।